सर के विलेज लाइफ चैनल में आपका दिल से स्वागत करते दोस्तों। मेरा नाम है सिंधेश और बेल की वीडियो नहीं है, ट्रैक्टर की वीडियो है, क्योंकि राहुल भाई ट्रैक्टर के सेलर है और आपको भी ट्रैक्टर खरीदना हो या बेचना हो, मिनी ट्रैक्टर है, बड़ा ट्रैक्टर बेचते हैं राहुल भाई, तो आप डायरेक्टली राहुल भाई का कांटेक्ट कर सकते हो। वीडियो के पहले से स्क्रीन पर राहुल भाई का नंबर दे दिए है, तो डायरेक्ट आप बात कर सकते हो। और राहुल भाई का गाँव और एड्रेस सब कुछ मैंने स्क्रीन पर डाल दिया है। तो दोस्तों आपको भी अपने ऐसे वीडियो भेजने हैं तो मेरे व्हाट्सअप नंबर उसमें भेज दो, 1 बाय 1 वीडियो आपके भी आ जाएंगे। जो भी वीडियो हो भेज दो और ऐसे वीडियो अपने चैनल पे लाता रहूंगा दोस्तों। तो अपने चैनल को सब्सक्राइब न किए तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर लो। हाँ दोस्तों, कमेंट करना मत भूलना दोस्तों। बाय दोस्तों, जय माता दी। जब देखा पहली बार तेरे थी प्यार तेरे तय हो गया रे, यो टूट न जावे सपना सा या सोच फिर तय सो गया रे। मैं खुद सपने में खो गया रे, मन बेरा ना के हो गया रे। लोकेशन तेरी बर्दी ओए और तेरे प्यार का रूट लिया, ओए लूट लिया रे लूट लिया, ओए दिन दौड़े तन लूट लिया, ओए तुम चंबल की डाकू से तन दिन दौड़े मैं लूट लिया।